अंतर्राष्ट्रीय जनाधिकार मीडिया संवाददाता प्रकाश गुप्ता बिहार राज्य के जिला सिवान के मैरवा रेलवे स्टेशन पर पहुंचने के बाद सड़कों की दशा को देखते हुए स्थानीय लोगों से की वार्तालाप। सर, अपना नाम बताइए। अपना मनोज कुमार ठाकुर। आप मैरवा के निवासी हैं? जी जी। अभी हम आज तक प्रेस से हैं। पीके गुप्ता नाम हुआ मेरा। अभी मैंने देखा है कि बिहार में जैसे ही मैंने भाट पढ़ाने से प्रवेश किया है, बिहार की रोड बदतर स्थिति में, मैरवा की रोड जो है बहुत ही बदतर है। इस पे क्या कहना चाह रहे हैं आप, जो कि एक गाड़ी चलाना भी बड़ी मुश्किल है? मैरवा उत्तर प्रदेश सीमा से लगा हुआ है। हाँ। मैरवा के जितना भी रोड है उत्तर प्रदेश में जाने के लिए सारे रोड गड्ढे में तब्दील है। मतलब इस पे राज्य की सरकार कुछ काम नहीं कर रही है? कोई काम नहीं। अच्छा, ये मैरवा के लिए कोई प्रोत्साहन काम नहीं। अच्छा, एक चीज ये बताइए, नगर पंचायत में अभिमन्यु जी जीते हैं, क्या ये कुछ काम कर रहे हैं? हमको देखने से कोई काम नहीं दिखता है। अच्छा, मैरवा में ये यूपी और बिहार से सटा हुआ सीमा है। और आप तो यहाँ पे कोरोना काल के बाद आपका बिजनेस का है, बढ़ा है कि कम हुआ है? हमारा बिजनेस बिल्कुल चला गया है, मतलब कि खत्म हो गया है। कोरोना काल के पहले आप अपने घर परिवार बढ़िया से चला लेते थे? 60% लोग तो अपने हाथ से बनाते हैं। हाँ। और जो बनवाते हैं वो उनको इतना महंगा लगता है कि 20 रुपये 30 रुपये दाढ़ी देने में किसी को प्रॉब्लम होती है, जो दे नहीं पाते हैं। अच्छा, ये नीतीश कुमार जी जो आपके मुख्यमंत्री हैं, जी जी, यहाँ पे आप लोग के लिए कुछ विशेष सहयोग योगदान कुछ? कोई सहयोग नहीं मिला है मुख्यमंत्री से, हम लोग कोई सहयोग नहीं मिला है। अच्छा, मुख्यमंत्री से, यहाँ के विधायक कौन है? अमरजीत कुशवाहा है। उन्होंने कुछ यहाँ पे काम किया है? हमको तो दिखने में नहीं लग रहा है कि उन लोगों को अपने मन से कराया। ऐसे तो स्थिति तो साफ है मैरवा का। MP साहब वही है, अब विधायक। अच्छा, MP साहब कौन है यहाँ पे? कविता सिंह है। अच्छा, कविता सिंह का भी वही हाल है। तो इलेक्शन के बाद यहाँ आइबे ना की आज तक नहीं देखे हैं? आज तक नहीं देखे हम लोग। मतलब ये स्थिति मैरवा का दर बदर बदतर होते जा रहा है। रोजगार बेरोजगार बिल्कुल जो कि ठप पड़ा हुआ है। रामपुर फैक्ट्री जाने वाला रास्ता देख लीजिए, मैरवा से रामपुर बुजुर्ग जाने वाला रास्ता देख लीजिए, ठीक है। यहाँ से गवाल जाने वाला रास्ता जाकर देख लीजिए, स्वयं आपको पता चल जाएगा। स्थिति मतलब कि देखा जाए तो खराब है। बिहार की स्थिति खराब है और स्थिति अच्छा नहीं कहा जाएगा। नहीं कहा जाएगा। चलिए, आपका क्या नाम पड़ेगा? मनोज कुमार ठाकुर। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।